तो कैसे हो आप सब मेरे रील्स के चाहने वालों। तो मेरा नाम है तिलकेश और मैं करता हूँ ब्लॉगिंग। तो आज हम आए हैं फायर अलार्म सिस्टम चेक करने के लिए। तो यहाँ पे ज़्यादा हाइट और ऊंचाई की वजह से यहाँ पे हमने लगा रखा है बीम डिटेक्टर, जो कि वर्किंग में है, बट ये फायर अलार्म फॉल नहीं दे रहा है। तो इसको हमने अच्छे से चेक किया और काफ़ी मशक्क़त करने के बाद पता चलता है कि ये फायर अलार्म नहीं दे पा रहा। तो इसको हमने रिसीव कर लिया, रिपेयरिंग के लिए ऑफिस ले गए। तो ऑफिस ले जाकर इसको अच्छे से चेक कर पाएंगे। और ऑफिस में ले जाके इसको टेम्परेली हमने लगा के चेक किया। तो ये कुछ प्रॉब्लम थी इसमें सेटिंग की, तो वो सेटिंग हमने सही कर दी। और सही करने के बाद इसको वापस हम ले जा रहे हैं साइट पे और वहाँ करेंगे इंस्टॉल। तो अब करते हैं इसको चेक। सोलर इन्वर्टर रूम में आपातकालीन स्थिति होने के कारण आपको सूचित किया जाता है कि तुरंत प्रभाव क्षेत्र के नजदीकी आपातकालीन निकास द्वार से सुरक्षित स्थान की ओर प्रस्थान करें। धन्यवाद। अटेंशन प्लीज, देयर इज एन इमरजेंसी एट हैंगआउट लीडरशिप ऑफिस। Thanks for watching. Like and subscribe.